Hello everyone, I welcome you all to the video lecture series of Signal System. The subject code is KEC403 and here we are in lecture number 14 of unit number 3. So in the previous lecture, hum logon ne start kiya tha discrete time Fourier transform, what is the basic formula to calculate the DTFT and some signals humne start kiye the basic signals jaise ki del n, un, a to the power n, un, inka DTFT hum logon ne calculate kiya tha. Now, in the similar way, इस lecture में भी हम discrete time Fourier transform की बात करने वाले हैं और DTFT ही calculate करेंगे for elementary signals. तो चलिए start करते हैं अपना lecture, discrete time Fourier transform of elementary signals. Now, next DTFT जो हमने मैंने यहाँ पे calculate करने के लिए लिया है, that is a finite sequence. जी हाँ, simple आपको ये signal given है and this is a finite sequence signal. हम ये already देख चुके हैं discrete time के अंदर कि xn is equal to amplitudes define किएंगे 1, minus 1, 2 and 2 और arrow define करता है कि ये value n at n equals to 0 पे है. Right? तो इसका DTFT कैसे calculate करूँगा? The same formula x of e to the power j omega is equal to, now the summation limit goes from 0 to 1. 2, 3. So this is 0 to 3. Then what is the signal amplitude? This amplitude is basically xn and e to the power minus j omega n. अब अगर मैं इसे expand करूं, तो n is equal to 0 रखेंगे, value हो जाएगी x of 0. N is equal to 1 रखेंगे, value हो जाएगी x of 1, e to the power minus j omega. X of 2 रखेंगे, then उसके बाद n is equal to 2 रखेंगे, तो x of 2, e to the power minus 2 j omega. N की जगह 2 हो गया. और 3 रखेंगे, तो x of 3, e to the power minus 3 of j omega. Right? अब simply value replace कर दीजिए, x0 की value क्या है, this is 1, x1 की value क्या है, that is minus of 1, e to the power minus j omega, plus x2 की value क्या है, that is 2, e to the power minus 2 j omega, और x3 की value क्या है, again 2, e to the power minus 3 j omega, this is the answer. Right? So DTFT of the finite sequence बहुत simple, जितने आपको samples given हैं, उनके लिए आपने limit लगाई, just expand this formula, put the value, get the result. This is called the DTFT of finite sequence. Another example देखते हैं, basic में हम लोगों ने पढ़ा था DTFT of cosine signal. जी हाँ, cos an का Fourier transform क्या होगा? तो अब मैं यहाँ पे कोई नई चीज नहीं बताने वाला हूँ, जैसा कि मैं पिछले लेक्चर से बोल रहा हूँ कि यहाँ पे आपको DTFT मतलब Z transform का बिल्कुल सिमिलर पैटर्न. तो इफ यू रिमेम्बर, cos an का हमने Z transform कैलकुलेट किया था, that is given as Z inverse of cos a divided by 1 minus 2Z inverse cos a plus z minus 2. ये बेसिकली हमारा z ट्रांसफॉर्म होता है cos an का. तो सेम अभी मैं यहां पे cos an का आपके लिए dtft ड्राइव करूंगा, बिल्कुल सेम टू सेम आने वाला है, बस यहां पे z की जगह e की पावर j omega से रिप्लेसमेंट मिलेगी. राइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं dtft. तो dtft का फार्मूला है x ऑफ e टू द पावर j omega समेशन n इज इक्वल टू माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी. cos an का फार्मूला होता है e टू द पावर j an plus e to the power minus j an divided by 2 as per Euler's identity, हम expand कर लेंगे, then e की power minus j omega n. एक और चीज आपको याद हो तो मैंने बताई थी, cos an हो या sin an हो, this will always solve with the help of un. तो ये जो हमारी limit है, ये limit change हो जाएगी for n is equal to 0 to infinity. Right? तो ये आपका एक तरह से half हो गया बाहर. Right? Limit हो गई n is equal to infinity, 0 to infinity. उसके बाद एक term बन जाएगा e to the power j omega, j an minus का into multiply by e to the power minus j omega n. Then second term इसी तरह से आपकी हो जाएगी half summation n is equal to 0 to infinity. यहाँ पे term बन जाएगी minus of j an and minus of j omega. राइट, अब अगर मैं इसे एक्सपैंड करूं तो एक्सपैंड करने पे मुझे क्या मिलेगा, हाफ. सपोज आप बाहर ले लीजिए, अगर आप इस फर्स्ट टर्म को एक्सपैंड करते हैं तो n इज इक्वल टू 0, यानी अगर मैं इसे एक बार और कॉमन लिख लूं तो ये हो जाएगा n इज इक्वल टू 0 टू इनफिनिटी e टू द पावर, यहां पे हम ले लेते हैं j a माइनस j ओमेगा और पावर बाहर क्या हो गई, इसकी होल पावर क्या हो जाएगी, इसकी होल पावर हो जाएगी n. सिमिलरली यहां पे भी आपका हो जाएगा समेशन n इज इक्वल टू 0 टू इनफिनिटी, ये हो जाएगा समेशन e टू द पावर j माइनस ऑफ j a और माइनस ऑफ j ओमेगा की होल पावर n. राइट, अब मैं n को एक्सपैंड कर सकता हूं इजीली, तो यहां पे हाफ आपका बाहर चल रहा है. अब अगर मैं n को एक्सपैंड करूं तो पहली टर्म बनेगी 1, दूसरी टर्म बनेगी क्या, e टू द पावर j a * e टू द पावर - j ओमेगा. राइट, देन सेकंड टर्म क्या बनेगी, e टू द पावर j a * e टू द पावर - j ओमेगा होल स्क्वायर. राइट, एज सो ऑन अप टू इनफाइनाइट. तो दिस इज द फर्स्ट सीरीज. राइट, सिमिलरली आप सेकंड सीरीज को एक्सपैंड करोगे प्लस के बाद, तो यहां पे सेकंड सीरीज इसी तरह जाएगी, पहला वैल्यू 1 बनेगा क्योंकि n इक्वल टू 0 है. सेकंड वैल्यू क्या बनेगी, दैट इज e टू द पावर माइनस aj into e टू द पावर j ओमेगा प्लस e टू द पावर माइनस aj into e टू द पावर माइनस j ओमेगा होल स्क्वायर एज सो ऑन अप टू इनफाइनाइट. दिस इज द सेकंड सीरीज. तो अगर हम यहां पे सीरीज समेशन फार्मूला लगाएं तो दिस विल बी रिटन एज हाफ ऑफ व्हाट इज दिस वैल्यू, यहां पे वैल्यू बनेगी 1 अपॉन
1 minus e to the power j a into e to the power minus j omega. और second value यहाँ पे बनेगी plus 1 upon 1 minus e to the power minus of a j into e to the power minus of j omega. राइट अब यहां पे सिंपल हमें एलसीएम लेना है. एलसीएम लेने के बाद जब नीचे वाले की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें फाइनल रिजल्ट मिल जाएगा. नाउ अब हमने यहां तक सॉल्व कर लिया, इसका एलसीएम क्या लेके आएंगे. एलसीएम हो जाएगा दिस इज 1 माइनस, मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो 1 माइनस e टू द पावर माइनस ऑफ ए जे इंटू e टू द पावर माइनस जे ओमेगा, देन माइनस e टू द पावर ए जे इंटू e टू द पावर माइनस जे ओमेगा. और जब इस e टू द पावर जे वाली टर्म की मल्टीप्लाई इस टर्म में करेंगे तो e की पावर ए जे और माइनस ए जे कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये हो जाएगा प्लस e टू द पावर माइनस ऑफ 2 जे ओमेगा. राइट ऐसे ही ऊपर जाएगा तो ये वाला इफेक्ट था 1 माइनस e टू द पावर माइनस ऑफ ए जे e टू द पावर माइनस ऑफ जे ओमेगा प्लस 1 माइनस e टू द पावर ए जे e टू द पावर माइनस ऑफ जे ओमेगा. राइट और 1 बाई 2 हमारा बाहर है. इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं तो 1 बाई 2 हमारा बाहर चल ही रहा है. ये 1 प्लस 1 क्या हो गया 2 और इन दोनों टर्म में आपका माइनस e टू द पावर माइनस जे ओमेगा कॉमन है तो ये टर्म बन जाएगी e की पावर ए जे प्लस e की पावर माइनस ए जे. सिमिलरली नीचे आपकी टर्म बन जाएगी 1 माइनस, यहाँ पे भी e की पावर माइनस जे ओमेगा कॉमन है तो e की पावर माइनस जे ओमेगा कॉमन लिया, ये टर्म बच गई e की पावर माइनस ए जे प्लस e की पावर प्लस ए जे. राइट प्लस e की पावर माइनस 2 जे ओमेगा यहाँ पे एज इट इज. तो अब यहां पे क्या रिड्यूस हो सकता है. जी हाँ, e टू द पावर ए जे प्लस e की पावर माइनस ए जे ये वापस से फैक्टर किसका बन गया, कॉस ए का, बट डिवाइड बाय 2 चाहिए तो यहां मल्टीप्लाई बाय 2 कर दें तो ये 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो अल्टीमेटली ये फंक्शन आपका कॉस ए बन जाएगा, ये फंक्शन भी आपका कॉस ए बन जाएगा. यानी रिजल्ट क्या आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा 2 2 कैंसिल आउट होते 1 माइनस e टू द पावर माइनस जे ओमेगा कॉस ऑफ ए डिवाइडेड बाय 1 माइनस 2 e टू द पावर माइनस जे ओमेगा कॉस ऑफ ए प्लस e टू द पावर माइनस 2 जे ओमेगा. और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि ये बिल्कुल सेम टू सेम जेड ट्रांसफॉर्म का जो इक्विवेलेंट रिजल्ट आता है, अगर आप कॉस एन का जेड ट्रांसफॉर्म देखें तो उसका फॉर्मूला भी सेम है और यही फॉर्मूला आपने यहां पे डीटीएफटी में भी ड्राइव किया है, बिल्कुल डिट्टो सेम है, केवल जेड की जगह e टू द पावर जे ओमेगा रखा है. राइट तो कोई भी फंक्शन का आप डीटीएफटी कैलकुलेट कर सकते हैं, जितने फंक्शन आपने जेड में सीखे हैं, क्योंकि वहां तो हमने बहुत ज्यादा फंक्शन सीखे हैं, यहां तो फिर भी मैं आपको लिमिटेड पार्ट बताऊंगा. तो कोई भी फंक्शन अगर आप डीटीएफटी करना चाहें कर सकते हैं, बस केवल जेड की जगह ई टू द पावर जे ओमेगा रिप्लेस कर दीजिए. नाउ इन द सिमिलर वे आप साइन ए एन का ट्राई कर सकते हैं और अगर साइन ए एन का ट्राई करें तो मैंने यहां पे जो क्वेश्चन में लिया है दैट इज साइन पाई एन बाई 2. राइट मैंने जो यहां डीटीएफटी रखा है दैट इज साइन पाई एन बाई 2, तो सेम फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, जो कि अल्टीमेटली 0 से इन्फिनिटी चेंज हो जाएगा बिकॉज इसके साथ यू एन होता है. एक्स एन की जगह साइन पाई एन बाई 2 है तो साइन की वैल्यू होती है ई टू द पावर जे थीटा माइनस ई टू द पावर माइनस जे थीटा डिवाइड बाई 2 जे. राइट e टू द पावर माइनस जे ओमेगा एन है, फिर उसके बाद ये दो पार्ट में ब्रेक हो जाएगा 1 अपॉन 2 जे बाहर, एक समेशन लिमिट हो गई n इज इक्वल टू 0 टू इन्फिनिटी e टू द पावर जे पाई बाय 2 माइनस जे ओमेगा n बाहर n पावर माइनस समेशन n इज इक्वल टू 0 टू इन्फिनिटी e की पावर माइनस जे पाई बाय 2 माइनस जे ओमेगा एन n पावर बाहर. दोनों लिमिट को एक्सपांड कर लीजिए, आपके दोनों जीपी फॉर्म हो जाएंगी. दोनों जीपी फॉर्म होने के बाद एलसीएम लेंगे, यू विल गेट द सेम रिजल्ट e टू द पावर माइनस जे ओमेगा साइन पाई बाय 2 डिवाइड बाय 1 माइनस e पावर माइनस जे ओमेगा 2 कॉस पाई बाय 2 प्लस e की पावर माइनस 2 जे ओमेगा. अब अगर यहां पाई बाय 2 ना हो गया an होता तो यहां पे a बनता. राइट बट यहां पे क्योंकि पाई बाय 2 है तो यहां पाई बाय 2 बना, अब साइन पाई बाय 2 क्योंकि 1 होता है तो ये फर्दर रिड्यूस हो जाएगा, साइन पाई बाय 2 की जगह 1 और कॉस पाई बाय 2 की जगह 0, तो ये आपका आंसर बन जाता है साइन पाई एन बाई 2 का फोरियर ट्रांसफॉर्म. राइट तो बिल्कुल सेम स्टेप्स हैं, इसलिए मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं. सो अपने आप से ट्राई कीजिएगा एंड गेट दिस रिजल्ट वेरीफाइड. राइट नेक्स्ट अगर मैं बेसिक की बात करूं तो नेक्स्ट एग्जांपल मैंने यहां पे रखा है xn इज इक्वल टू a टू द पावर मॉड n. जी हां, मॉड n हमने पढ़ा था क्या, कि जब नेगेटिव वैल्यू ऑफ n होती है, जब आप फॉर्मूला लगाएंगे dtft का माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी a मॉड n e की पावर माइनस j ओमेगा n, तो ये वैल्यू आपकी दो पार्ट में ब्रेक होगी क्योंकि यहां पे अब n लेस हाफ के लिए भी लाई करेगा, लेस देन 0 के लिए भी लाई करेगा और ग्रेटर देन 0 के लिए भी वैल्यू लाई करेगी. तो जब हम नेगेटिव हाफ की बात करते हैं यानी माइनस इनफिनिटी टू माइनस 1, यहां पे n आपका नेगेटिव है तो माइनस ऑफ n e की पावर माइनस j ओमेगा n लगेगा, और पॉजिटिव हाफ के लिए यानी n इज इक्वल टू 0 टू इनफिनिटी n हमारा पॉजिटिव है तो दिस इज a टू द पावर n e टू द पावर माइनस j ओमेगा n, जिसको फर्दर हम कॉमन कर सकते हैं तो ये हो जाएगा हमारा 1 टू इनफिनिटी. हमने ये चीज सीखी थी कि n को सिंपली हमने यहां पे माइनस n से रिप्लेस कर दिया तो जो माइनस इनफिनिटी है वो प्लस इनफिनिटी में बदल गया, जो माइनस 1 है वो 1 में बदल गया और यहां माइनस n आपका n में चेंज हो गया. तो लिमिट चेंजेस फ्रॉम 1 टू इनफिनिटी, वैल्यू चेंजेस फ्रॉम a e टू द पावर j ओमेगा होल पावर n, एंड सिमिलरली दिस विल गोस फ्रॉम 0 टू इनफिनिटी, द वैल्यू इज a e टू द पावर माइनस j ओमेगा होल पावर n.
अब दोनों सीरीज को एक्सपैंड कर लीजिए. अगर मैं यहां पे एक्सपैंड करूं तो इसका फर्स्ट टर्म बनेगा ए टू द पावर जे ओमेगा प्लस सेकंड टर्म बनेगा ए की पावर जे ओमेगा होल स्क्वायर एस ऑन अप टू इनफाइनाइट. तो व्हाट इज द जीपी वैल्यू? ए टू द पावर जे ओमेगा डिवाइडेड बाय 1 माइनस ए टू द पावर जे ओमेगा. सिमिलरली इस वाली टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा फर्स्ट टर्म 1 बनेगा इसका, सेकंड टर्म आपका ए टू पावर माइनस जे ओमेगा प्लस ए टू पावर माइनस जे ओमेगा होल स्क्वायर एस ऑन अप टू इनफाइनाइट. तो इसका आंसर क्या बनेगा? 1 अपॉन 1 माइनस ए टू द पावर माइनस ऑफ जे ओमेगा. राइट, सो दिस इज द फर्स्ट टर्म जो आपकी जीपी है एंड दिस इज द सेकंड टर्म. तो हम यहां पे एलसीएम ले सकते हैं. एलसीएम लेने के बाद मल्टीप्लाई कर लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके चेक कीजिए कि आप इस आंसर तक पहुंच पा रहे हैं या नहीं. 1 माइनस ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय 1 माइनस 2a cos ओमेगा प्लस a स्क्वायर. सिंपल, जैसे अभी हमने पिछले प्रीवियस एग्जांपल में करा sin एंड cos के, कि यहां पे आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ये टर्म यहां पे कॉमन होके cos ओमेगा का पार्ट बनाएगी, और जब ये ऊपर मल्टीप्लाई जाएगा तो 1 का मतलब a टू पावर j ओमेगा, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां माइनस ए स्क्वायर हो जाएगा. सेम चीज आप 1 में यहां मल्टीप्लाई करेंगे तो एड ऑन करने के बाद ये वैल्यू आपको रिमेन हो जाएगी. राइट, सो दिस इज द DTFT या सिंपली कॉल्ड फोरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ a मॉड ऑफ n. राइट, नाउ नेक्स्ट एग्जांपल जो मैंने यहां पे कंसीडर किया है, यू हैव टू गिवन xn इज इक्वल टू a फॉर n इज ग्रेटर देन 0 टू लेस देन अप टू l माइनस 1 एंड 0 अदरवाइज. तो बेसिकली अगर आप देखेंगे तो अभी तक जो मैं क्वेश्चन कर रहा था उन सब में आपकी जो टर्म बन रही थी वो इनफाइनाइटली लॉन्ग थे. राइट, इनफाइनाइट सैंपल्स का हम DTFT कर रहे थे, बट नाउ दे आर फाइनाइट सैंपल्स. क्यों? क्योंकि n की रेंज लाई कर रही है 0 से लेके l माइनस 1, दैट मींस देयर आर l टर्म्स इन टोटल जिनका हम समेशन करने वाले हैं, जिसका हम DTFT कैलकुलेट करने वाले हैं. सो अकॉर्डिंग टू द फॉर्मुला x ऑफ e टू द पावर j ओमेगा से समेशन n इज इक्वल टू माइनस इनफिनिटी टू इनफिनिटी, देन यहां पे हो जाएगा मैग्नीट्यूड a, मैग्नीट्यूड a नहीं रखेंगे अभी, राइट, पहले तो हम xn और e की पावर माइनस j ओमेगा n रखेंगे. अब जब मैं इस xn को रिप्लेस करूंगा इसके मैग्नीट्यूड से तो यहां पे n की लिमिट हो जाएगी 0 से लेके l माइनस 1, यहां पे हो जाएगा एम्पलीट्यूड a e टू पावर माइनस j ओमेगा n. नाउ दिस a इज कांस्टेंट ना, सो a तो हमारा बाहर चला गया, और इस टर्म को अगर आप एक्सपैंड कर दो तो n को 0 रखेंगे तो वैल्यू 1 बनेगी, n को 1 रखेंगे वैल्यू की पावर माइनस जी ओमेगा बनेगी, 2 रखेंगे माइनस जी ओमेगा होल स्क्वायर बनेगी, 3 रखेंगे एस ऑन अप टू, लास्ट टर्म क्या आएगा e टू द पावर माइनस जी ओमेगा l माइनस 1. यानी कि इन टोटल यहां पे कितने टर्म्स हैं? इन टोटल यहां पे l टर्म्स हैं. और अगर आपको याद हो जीपी में फाइनाइट टर्म्स का समेशन क्या होता है, a 1 माइनस r टू द पावर n डिवाइडेड बाय 1 माइनस r वेयर n नंबर ऑफ टर्म्स आर देयर. राइट, तो अब यहां पे कितने टर्म्स हैं? l टर्म्स हैं. तो अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला हमारा रिजल्ट क्या बन जाएगा? a दैट इज अ कांस्टेंट, फर्स्ट टर्म इज 1 डिवाइड मल्टीप्लाई बाय 1 माइनस r, तो r क्या है? 1 माइनस e टू द पावर माइनस j ओमेगा. राइट, और इसकी पावर मुझे क्या करनी है? कितने टर्म्स हैं मेरे पास? l टर्म्स हैं. राइट, सो 1 माइनस e टू द पावर माइनस j ओमेगा होल पावर l डिवाइडेड बाय 1 माइनस e टू द पावर माइनस j ओमेगा. सो अल्टीमेटली रिजल्ट क्या बनेगा? अल्टीमेटली आपका रिजल्ट बन जाएगा a 1 माइनस e टू द पावर माइनस j ओमेगा l डिवाइडेड बाय 1 माइनस e टू द पावर माइनस j ओमेगा. दिस इज द आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, कि जब आपके पास इस टाइप के फाइनाइट सम हैं, फाइनाइट टर्म्स हैं, तो उसका DTFT आप किस तरह से कैलकुलेट करने वाले हैं. सो विद दिस आपके सभी बेसिक सिग्नल्स मैंने यहाँ पे कवर कर लिए हैं जिनका आप डिस्क्रीट टाइम फोरियर ट्रांसफॉर्म कैलकुलेट कर सकते हैं. नाउ फ्रॉम द अपकमिंग लेक्चर हम लोग बात करेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ DTFT. जी हाँ, वही सेम प्रॉपर्टी, लीनियरिटी, टाइम स्केलिंग, वही सेम प्रॉपर्टी यहाँ पे रहने वाली है, बस उसे DTFT के रेफरेंस में आप लोगों को याद रखना है. तो बने रहिए मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में. थैंक यू.